हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे, आपको देखना है और फॉलो करना है। और वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर फ्रेंड आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा सेटिंग। आप अपने फ़ोन की सेटिंग को ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद में आपको साउंड का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन, रिंगटोन, अलार्म, इस तरीके से आपको बहुत सारे वॉल्यूम मिलेंगे। आपको रिंगटोन पे क्लिक कर लेना है। रिंगटोन पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पर बहुत सारे रिंगटोन देखने में, जो भी रिंगटोन आप अपने फ़ोन में लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद में आपको यहाँ पर रिंगटोन देखने होंगे। जो भी आप अपने फ़ोन की रिंगटोन चेंज करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से सिलेक्ट करेंगे और ट्राई कर लेंगे। फ्रेंड, इस तरीके से आप अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज करेंगे। तो इसी तरीके से आपको चेक कर लेना है कौन सी रिंगटोन आपको ठीक लग रही है, उसी हिसाब से आप अपनी रिंगटोन चेंज कर लेंगे। आई होप अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो गाइस तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।